Good morning, everyone. So today we are going to discuss about the kinematic equation for uniformly accelerated motion. So this is one of the important topic of this chapter, and it is topic number 3.6. Today we are going to derive three very important equations that you might have already been using in your 9th or 10th standard, but today we are going to derive them. Okay. So let us start with our last lecture's equation, in which we discussed that V is equals to V0 plus AD, right? So what was V? V is the instantaneous velocity, V0 is the initial velocity, right? V0 is the initial velocity, or say velocity at time t equals to 0. And A is the acceleration and t is the time. Now the kinematic equations gives us, or it facilitates us, to have relation between five different quantities. So kaun si wo quantities hai wo pehle list out kar lete hain. So we have a displacement. So displacement ko hum ye puri theory mein kaise dikhayenge, x se dikhane wale hain. Okay, time hai, time ko hum t se dikhayenge. Initial velocity को हम दिखाएंगे v zero से, then we have a acceleration को हम दिखाते हैं a से, and velocity बोलो या फिर आप instantaneous velocity बोलो, so we are going to use the symbol v for it. तो पहले आपको ये symbol दिमाग में बिठाना है कि ये मेरे symbols हैं, and then after we are going to derive the equation. So ये इक्वेशन ऑलरेडी है, दिस इज वन ऑफ द काइनेमेटिक्स इक्वेशन. ओके, एंड ऑन द विद द हेल्प ऑफ इट वी आर गोइंग टू डिराइव द रेस्ट ऑफ द इक्वेशन, राइट? सो ओवर हियर v इज इक्वल्स टू v0 प्लस at. इफ आई विल आस्क यू टू ड्रॉ द vt ग्राफ फ्रॉम दिस इक्वेशन, सो हाउ इट लुक्स लाइक, देखो ये कैसा दिखता है. इट इज वेरी सिमिलर टू द इक्वेशन ऑफ अ लाइन, दैट इज y इक्वल्स टू, हम बोलते थे mx plus c, मैंने थोड़ा ऑर्डर इंटरचेंज कर दिया है, c plus mx लिखा है, राइट? ओके, तो as you can see, it is a equation of a line, ओके, जिसमें ये एक v0 से कांस्टेंट स्टार्ट हो रहा है. ओके, आप ऐसा भी सोच सकते हो कि ये vt ग्राफ है और उसमें ये जो लाइन है दैट रिप्रेजेंट्स v इक्वल्स टू v0 प्लस at. कैसे? So as you can see over here, let us say t is equals to 0. At that time, by default, the velocity is v0. तो यहाँ पे हम दिखा सकते हैं कि ये जो velocity है वो v0 है. Then after, at any instant of time, मान लो कि आपने ये instant ले लिया, okay, ये instant ले लिया. So at that time, you can consider any time, right? Instantaneously आप किसी भी time के लिए उसकी related velocity है वो find out कर सकते हो. जैसे कि for this instant time t, okay, its velocity can be given as v. So this is the instantaneous velocity, okay? तो a क्या है यहाँ पे? A represents the slope, okay? Slope of this line. तो I hope this vt graph is clear to you. Now, as we know के अगर मैं इस जो शेप है उसका एरिया अंडर कर्व फाइंड आउट कर सकता हूं, then it is going to give me the displacement. एक बार मैं फिर से एक बार रिपीट करना चाहूंगा कि if you have a vt graph, अगर आपके पास vt graph है, and if you are able to find out its area under curve, okay, then that area under curve की जो value है, that represents the displacement x. ये fact हम ये आज अभी use करने वाले हैं, ठीक है? तो यहाँ पे area under curve किसको बोला जाएगा? So this is the thing. ये जो आप देख रहे हो, that is area under curve. तो इसका area कैसे find out कर सकते हैं? ये कोई एक particular shape नहीं दिख रहा है हमें. अगर if it is triangle, if it is rectangle, if it is square, if it is circle, then we can find out its area easily. But ये कोई एक particular shape अभी नहीं दिख रहा है. But if I will divide it into some halves, okay, then it can be converted like, अब देखो ये, मैंने
इसको पूरे एरिया को दो पार्ट में डिवाइड किया है, तो अभी हमें ऐसा दिख रहा है कि दिस इज ट्राइंगल एंड दिस इज यू कैन से रेक्टेंगल भी हो सकता है कभी कभी और स्क्वायर भी हो सकता है, हम रेक्टेंगल लेके चलेंगे अभी। ओके सो ये रेक्टेंगल जैसा, सो नाउ इफ आई विल ऐड दिस टू, अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूं देन इट विल गिव मी द एरिया अंडर द कर्व। तो ये हमारी स्ट्रेटेजी है एरिया फाइंड आउट करने की। अगर एरिया फाइंड आउट हो गया तो हम डिस्प्लेसमेंट भी फाइंड आउट कर सकते हैं। सो लेट अस से दिस पॉइंट इज ओरिजिन, इसको मैं ओरिजिन बोल रहा हूं, इस पॉइंट को मैं ए बोलूंगा, दिस इज बी, दिस इज सी, और ये जो लास्ट पॉइंट है वो जियोमेट्रिकल पॉइंट के हिसाब से डी पॉइंट रहेगा। ओके सो दैट मींस के यहां पे ट्रायंगल एबीसी बन रहा है। सो एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी लिखा है प्लस द रेक्टेंगल दैट इज ओएसीडी। सो यहां पे हम लिखेंगे ओएसीडी, सो दैट इज एरिया ऑफ रेक्टेंगल ओएसीडी। सो इफ आई विश टू फाइंड आउट द एरिया ऑफ अ रेक्टेंगल, सो व्हाट वाज द इक्वेशन, इफ यू रिमेंबर इट इज 1/2 इनटू बेस इनटू हाइट, ठीक है ना। ओके तो यहां पे हम लिखेंगे 1/2 इनटू इस, ये जो ट्रायंगल आपको दिख रहा है उसका बेस कितना है, उसका बेस है एसी, राइट, उसका बेस है एसी, एंड दैट सेम इज ओडी, एसी और ओडी दोनों सेम है, सो आई कैन राइट दैट बेस इज ओडी। ओके और उसकी हाइट कितनी है, हाइट ऑफ द ट्रायंगल दैट इज इक्वल्स टू बीसी, राइट, आई होप इट इज क्लियर टू यू, राइट। प्लस एरिया ऑफ रेक्टेंगल तो बहुत ही इजी है, आप लेंथ इनटू ब्रेथ कर दो सो यू विल गेट इट। तो यहां पे ए ओ ए सी डी है, राइट, तो आप कर सकते हो यहां पे ओडी इनटू ओए, राइट, तो यहां पे आप लिखेंगे ओडी इनटू ओए। अब बात आती है वैल्यू रखने की, ठीक है। सो इफ आई आस्क के ओडी की वैल्यू कितनी है, सो यहां पे देखो आप ओडी की वैल्यू है वो होगी टी माइनस जीरो, यहां से इतना कितना है, इट इज टी राइट नाउ, राइट, तो टी में से आप जीरो सब्ट्रैक्ट करोगे दैट विल गिव यू द वैल्यू ऑफ ओडी, राइट। फिर आप देखो कि बी टू सी ये हाइट है उसकी वैल्यू कितनी है, तो देखो आप ये पॉइंट ट्रेस आउट करोगे तो यहां पे आपको v दिखेगा, c को y एक्सिस पे ट्रेस आउट करोगे तो आपको v जीरो दिखेगा, इसका मतलब इतनी जो हाइट है दैट इज इक्वल्स टू v माइनस v जीरो, तो ये हो गया v माइनस v जीरो, राइट, सो दैट इज एरिया ऑफ द ट्रायंगल, राइट। प्लस OD कितना है भाई, OD है वो T है, तो यहाँ पे मैंने T लिख दिया, और OA है वो कितना है, so OA, O2A, तो O2A की हाइट है वो ये है V0, तो ये होगा V0, right? So इस तरह से आपने फाइंड आउट कर लिया एरिया बिटवीन इंस्टेंट O एंड T, O से लेके T इंस्टेंट में कितना एरिया आ रहा है वो होगा आपका डिस्प्लेसमेंट, राइट, this is equivalent to displacement, तो थोड़ा सा इसको फिर से rearrange करके लिखते हैं हम, okay, so that is v minus v0 upon 2 into t plus v0 into t, right, तो ये एक तरह से हमने इसको represent कर दिया है। now what we know is v is equals to v0 plus at हमें मालूम है, इसका मतलब क्या हुआ कि v माइनस v जीरो, v माइनस v जीरो यहां पे लिख लेते हैं हम एक बार, v माइनस v जीरो इज इक्वल्स टू at, ये हो सकता है, राइट, क्यों ऐसा किया हमने, as you can see यहां पे हमारे पास v माइनस v जीरो टर्म है, so I just want to replace it, तो मैं v माइनस v जीरो टर्म को at से रिप्लेस कर रहा हूं, ओके, फिर अगेन इट इज मल्टीप्लाइड विद t एंड अपॉन 2 आएगा प्लस v0 t, सो दिस इज इक्वल्स टू 1/2 at स्क्वायर प्लस v0 t एंड दैट इज इक्वल्स टू x, राइट, तो ये इक्वेशन
काइनेमेटिक्स का दूसरा इक्वेशन है, सो आई एम जस्ट राइटिंग इट अगेन। यहां पर मैं लिख रहा हूं x इक्वल्स टू 1/2 at स्क्वायर प्लस v0 इनटू t। ये पहला इक्वेशन था और ये दूसरा इक्वेशन था जो हमने अभी डिराइव किया है। If you want to write or if you want to take screenshot of this, then please take it, because अभी हम third equation derive करने जा रहे हो and I have to clear this out, right? Okay, so I am just clearing it. Now we are going to derive the third equation. And to derive the third equation, मैं help लूँगा फिर से इस equation की, ठीक है? मैं इस equation को फिर से यहाँ पे use करने वाला हूँ। मैं क्या कर रहा हूँ? I am going to expand this, मैं इसको expand करने वाला हूँ। So what I can write is x equals to 1/2 vt, 1/2 vt minus 1/2 v 0 t plus v0t, right? तो ये क्या हो गया, देखो v0t यहाँ पे भी है, v0t यहाँ पे भी है, और ये 1 है, this is like half, okay? So what you will be left with? So 1/2 vt plus 1/2 v0t, right? अभी आप इसमें से 1/2 t common निकाल लो, so 1/2 t and it is v plus v0, right? That is equals to x, okay? So I can put it like this. 2x, 2 in 2 को इस साइड पे जाने दे, so that is 2x v plus v0 into t. So this is another equation, या फिर आप बोलो कि ये third equation है, which represents the relation, right? So और एक बात है कि यहाँ पे आपको v plus v0 by 2 की value रखनी है, मैं यहाँ पे रख देता हूँ। v plus v0 by 2 की v plus v0 by 2, okay, multiplied with t है। अभी आप ये equation देखो, equation number 1 है, okay, उसमें आप t को subject बना लो, right? मैं यहाँ पे side में थोड़ा कर देता हूँ, right? आपको क्या करना है, v minus v0 equals to at, ऐसा हम लिख सकते हैं इस equation को, right? Okay, then v minus v0 by a is equals to t, ऐसा भी आप देख सकते हैं, right? Okay, so what I am doing, I am just putting that value over here. तो क्या होगा, यहाँ पे हम t की जगह पे रख रहे हैं, तो t की जगह पे आएगा v minus v0 by a, right? अब ये मालूम है कि if a square minus b square is there, then I can expand it like this, a minus b and a plus b. तो यहाँ पे कुछ ऐसा ही है, this is like b plus b0, ये है b minus b0, तो इनको हम combine कर सकते हैं, and I can write it like this, b square minus b0 square upon 2a, and that is equals to x, okay? तो अभी 2a है, उसको मैं इस साइड पे ले रहा हूँ, ठीक है? अभी जगह नहीं है, तो मैं यहीं पे कर देता हूँ, so this is like 2a into x, okay, 2a into x is equals to v square minus v0 square. तो ये हो गया हमारा third equation. यहाँ पे मैं तीनों equation फिर से एक बार list out कर देता हूँ, ठीक है? आपको इसका screenshot लेना है तो please ले लीजिए. Okay, so I am just listing out again over here. हमारा पहला इक्वेशन है v is equals to v0 plus at. हमारा जो दूसरा इक्वेशन है that is related with the x, x can be given as 1/2 at square plus v0t, और हमारा जो तीसरा इक्वेशन है which we have derived, okay, so that is 2ax equals to v square minus v0 square, right? तो as we discussed कि हमारे पास पांच क्वांटिटीज थी और ये तीनों इक्वेशन है वो ये ऑल फाइव क्वांटिटीज का कुछ ना कुछ रिलेशन हमें दे रहे हैं. लेट अस चेक दिस, ओके?
तो सबसे पहले था डिस्प्लेसमेंट, देन देयर वाज अ वेलोसिटी, देन टाइम। तो अब देखो यहां पे ये डिस्प्लेसमेंट आ गया है, ओके। देन वी हैव अ इनिशियल वेलोसिटी, एक्सेलरेशन एंड टाइम। तो एक इक्वेशन में वी आर हैविंग फोर क्वांटिटीज। सिमिलरली ओवर हियर इफ यू विल सी देयर इज अ एक्सेलरेशन, देयर इज अ डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी एंड द इनिशियल वेलोसिटी। तो इसमें टी नहीं है, एक अननोन नहीं है इसमें, ओके। इफ यू विल चेक दिस, तो यहां पे वेलोसिटी है, इनिशियल वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन है और टाइम है, तो यहां पे डिस्प्लेसमेंट नहीं है। तो ये तीनों इक्वेशन है, उसको किसी भी तरह से रिलेट करके वी कैन फाइंड आउट एनी ऑफ फाइव क्वांटिटीज, राइट। सो दैट वाज जस्ट द डेरिवेशन। ये इक्वेशन आपको याद रखने होते हैं, न्यूमेरिकल्स अगर आपको पूछा जाए तो आपको ये लर्न होने ही चाहिए, आने ही चाहिए इमीडिएटली, राइट। अच्छा, अभी इसका एक दूसरा वर्जन देखते हैं, ठीक है। अभी अभी हमने जो ग्राफ कंसीडर किया था, सो द ग्राफ वाज लाइक दिस, राइट। ये था हमारा VT ग्राफ, राइट, जहां t equals to 0 इंस्टेंट पे द वेलोसिटी वाज v0। बट व्हाट हैपेंस इफ द इवेंट, या फिर आप बोलो कि जो हमारी जर्नी है वो बीच में से स्टार्ट हुई है। सो इन दिस केस द ऑब्जेक्ट, वो यहां पे हमारा कंसीडरेशन क्या है, ऑब्जेक्ट वाज एट जीरो पोजीशन एट टाइम t equals to 0। But over here, the object may be at anywhere else at time t equals to 0, okay? T 0 पे उसकी जो position है, वो कहीं x 0 पे है, तो क्या करोगे आप, ठीक है? तो यही equation को हम थोड़ा सा change कर देंगे, I will replace the value of x, क्या करना है आपको? मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, replace x with x minus x0, replace x with x minus x0। तो फिर से हम फर्स्ट इक्वेशन लिखेंगे, फर्स्ट इक्वेशन में कोई x है ही नहीं, इसीलिए मैं डायरेक्टली इसको लिख सकता हूं, सो v equals to v0 plus kt लिख दिया। दूसरे वाले इक्वेशन में as you can see we are having x, तो x की जगह आपको लिखना है x minus x0, तो मैंने लिख दिया यहां पे x minus x0 equals to 1/2 at square plus v0 t। अभी आप सोच होंगे मैं इस x0 को राइट साइड पे लेके जाता हूं तो क्या होगा, तो ये हो जाएगा प्लस, तो ये इस तरह से आपको लिखना होता है। एंड द थर्ड इक्वेशन इज 2a, x की जगह क्या लिखना है, यू टू राइट डाउन x minus x0, तो यहां पे लिख दिया x minus x0 v square minus v0 square, right? So, ये वाले जो equations हैं, that is for when the object starts its journey at x0 at time t equals to 0, तब आपको ये equation apply करना है। But major जो याद करना है आपको, the thing which you have to remember is this three kinematics equation. Okay, so practice it, try to derive it as you are doing it for first time, और फिर हम इसके numericals भी practice करने वाले हैं, okay? Thank you.